अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, हाउ आर यू? कैसे हैं आप लोग? ओके, आवर टुडेज टॉपिक इज मेंडल्स थर्ड लॉ ऑफ इनहेरिटेंस, दैट इज मेंडल थर्ड लॉ ऑफ इनहेरिटेंस। इट इज आल्सो नोन एज लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट और लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। So, up till now we have studied about two law. Mendel's first law was law of dominance, which is not universally applicable. I have given you the reason why it is not universally applicable. Second law, law of segregation or the purity of gametes, with the help of monohaploid cross we have studied in detail. Now today, which is universally acceptable or applicable. And the third law which we are studying today is the law of independent assortment, and it is also known as Mendel's third law of inheritance. Mostly the question asks in the exam is this question asks for 3 marks. Describe, explain law of independent assortment or Mendel's third law with the help of suitable example. So in that we have to give a suitable example. Up till now we have taken monohybrid ratio, monohybrid test, monohybrid ratio as for mono for the law of dominance and law of segregation. But in this case we are going to use the examples are dihybrid ratio. Understood or not? Now before we start law of independent assortment, assortment means what? Assortment means distribution. That is what? Distribution. Law of independent assortment is also known as law of distribution. Here the alleles are free to form a new combination. यहाँ पे allele जो होती हैं वो free है to form a new combination. That is called law of independent assortment. Now I will tell you why the alleles are free to form a new combination. We'll study that with the help of examples are dihybrid cross. What I can say, here the alleles are free. What are the alleles? I told you, alleles are a form of genes. The genes are free to form a new combination, and appearance of the new combination proves the law. मतलब इसके बारे में मैं जो बता रहा हूँ, ध्यान दो कि अभी explain करने जा रहा हूँ with the help of example. तो dihybrid में हमने दो ratio लेना है. लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट समझाने के लिए वी हैव टू टेक व्हिच एग्जांपल डायहाइब्रिड रेशियो. हम लेंगे सीड, जो है सीड का एक तो हम शेप देंगे और दूसरा कलर लेंगे. पी प्लांट की जो सीड होती है उनका दो शेप होता है, एक राउंड और एक रिंकल्ड, और जो कलर होता है एक ग्रीन होता है और एक येलो होता है. तो दैट वी आर गोइंग टू टेक. तो डायहाइब्रिड में two traits are taken into consideration, two contrasting character. तो हम यहाँ पर देखेंगे ये YY क्या है, येलो है. स्मॉल y क्या है, ग्रीन है. कैपिटल R क्या है, राउंड है. स्मॉल आर, स्मॉल आर क्या है, दैट इज रिंकल्ड. तो हैव यू अंडरस्टूड? मैंने तुमको बताया था लास्ट टाइम भी कि दो ट्रेट है, येलो एंड राउंड. तो येलो कलर है और राउंड जो है वो शेप है. इसका पी प्लांट के सीड का. इसी तरह ग्रीन एंड रिंकल, ग्रीन इज ए कलर ऑफ द सीड एंड रिंकल इज द शेप ऑफ द सीड. अच्छा अब आप लोग मुझे बताओ कि इसमें डोमिनेंट कौन सा है और रेसेसिव कौन सा है. आप देख सकते हो कि जो कैपिटल में लिखा है इट इज ए लॉ. हम लोग ने देखा था कि सिंबल्स दिया है कि व्हेनेवर द कैपिटल लेटर आर बीन यूज, कैपिटल दे आर इंडिकेट्स द डोमिनेंट कैरेक्टर, एंड व्हेनेवर द स्मॉल लेटर्स आर टेकन दे आर इंडिकेट्स व्हाट, रिसेसिव ट्रेट. तो यहाँ पे येलो राउंड जो है वो एक डोमिनेंट कैरेक्टर है, येलो कलर एंड राउंड शेप. एंड ग्रीन एंड रिंकल इज अगेन अ सीड विच हैज गॉट ग्रीन कलर एंड रिंकल इज अ शेप, बट दे आर रिसेसिव. So you have understood properly. Now if I take this as a parent, ये क्या है हमारे parents, P stand for parent, जब gametes बनेंगे तो आप capital Y and capital R, यहाँ पे भी small y small r, you know the gametes are always n number haploid.
इसीलिए मैंने उसको हाफ कर दिया, जैसे कि डिप्लॉइडी से हैप्लॉइडी कर दिया। अब दोनों कम टू फ्यूजन, ये दोनों फ्यूजन करेंगे और कैपिटल वाई स्मॉल वाई, कैपिटल आर स्मॉल आर, ये क्या हो गया एफ वन जनरेशन, फर्स्ट फिलियल जनरेशन। अभी आप लोग मुझे बताओ कि फर्स्ट फिलियल जनरेशन में जैसे उसने ये थाउजेंड्स ऑफ येलो राउंड येलो एंड ब्राउन सीड लिया एंड थाउजेंड्स ऑफ ग्रीन एंड रिंकल, व्हेन दे हैव क्रॉस बिटवीन दिस टू, तो आपके हिसाब से थाउजेंड्स ऑफ प्रोजेनी मिलेगी, थाउजेंड्स ऑफ ऑफस्प्रिंग मिलेगा। तो ये जो ऑफस्प्रिंग होंगे आपके हिसाब से क्या होंगे, ऑल विल बी ऑफ यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म कैरेक्टर, कौन सा यूनिफॉर्म कैरेक्टर, सभी येलो राउंड मिलेंगे। तो हैव यू अंडरस्टूड व्हाट इज येलो, येलो इज अ डोमिनेंट कैरेक्टर, ये येलो और राउंड। तो आप मुझे बताओ कि येलो राउंड, हालांकि स्मॉल वाई भी है कैपिटल और स्मॉल आर भी है, लेकिन कौन अपने आप को एक्सप्रेस कर गया, येलो राउंड ने एक्सप्रेस किया, इसका मतलब ये रेसेसिव हो गया। अब आप लोग मुझे बताओ एफ टू जनरेशन कैसे निकालेंगे, एफ टू जनरेशन निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सेल्फिंग या इन ब्रीडिंग करना पड़ेगा। तो हम करेंगे एफ टू जनरेशन के लिए अभी क्या करना पड़ेगा, सेल्फिंग और इन ब्रीडिंग, ठीक है। तो याद रखो मैं दे सकता हूँ, ओके। अब मैं जरा देखता हूँ सेल्फिंग इन ब्रीडिंग, मैं यहाँ हटा देता हूँ कि हमको जगह मिल जाए। तो एफ टू जनरेशन के लिए मैं चेकर बोर्ड पैटर्न बनाऊंगा, इसको हम यूनिट स्क्वायर भी बोलते हैं। अब यहाँ पे देखो हमारे पास और पॉसिबल कॉम्बिनेशन जो होगा कैपिटल वाई कैपिटल आर, इसका सब पॉसिबल कॉम्बिनेशन, इसको मैं क्या करूंगा सेल्फिंग करूंगा, दूसरा नाम क्या है इन ब्रीडिंग करूंगा, तो मुझे क्या मिलेगा एफ टू जनरेशन। जब एफ टू जनरेशन मिलेगा तभी तो ये लॉग प्रूफ होगा। तो अभी क्या होगा, मैं और पॉसिबल कैपिटल वाई कैपिटल आर, कैपिटल वाई स्मॉल आर, स्मॉल वाई कैपिटल आर, स्मॉल वाई स्मॉल आर, सी ऑल पॉसिबल कॉम्बिनेशन। आप एक जोड़ी बनाओ, इसके अलावा आप एक्स्ट्रा कुछ नहीं बना पाओगे, दीज आर ऑल पॉसिबल कॉम्बिनेशन, रिपीट नहीं होना चाहिए, यू विल फाइंड दिस मच ओनली। यहाँ पे आपको साइन डालना है मेल और फीमेल, फीमेल है मेल है कैपिटल वाय, थोड़ा सा मैं इसको और कम कर देता हूँ तो इजी हो जाएगा, कैपिटल आर, ये सेम सीक्वेंस इस तरह से रखेंगे, इट विल बी इजी फॉर यू टू गेट द रेशियो, कैपिटल वाय कैपिटल आर, फिर कैपिटल वाई स्मॉल आर, स्मॉल वाई कैपिटल आर और स्मॉल वाई स्मॉल आर। अब आपको मालूम है इट इज नॉट ए न्यू फॉर थिंग फॉर यू, ये आप लोगों ने लोअर स्टैंडर्ड में किया है, अब आपको उसको क्रॉस करना है। कैपिटल वाई पहले ये इससे क्रॉस होगा, फिर ये सेकंड से, फिर ये थर्ड से, फिर ये फोर्थ से। आप याद रखो ये जो है हमें क्यों पढ़ना जरूरी है, क्योंकि इसके बेस के ऊपर क्वेश्चन मैथमेटिकली क्वेश्चंस भी आते हैं, मैथमेटिक्स की तरह क्वेश्चंस भी आते हैं, और इस तरह से आपको रेशियो ना नीट के कॉम्पिटेटिव एग्जाम में इस तरह से आते हैं, तो यू शुड अंडरस्टैंड दिस। अच्छा अब देखो कैपिटल वाई कैपिटल वाई कैपिटल आर कैपिटल आर, अब दिख रहा है आपको कैपिटल वाई कैपिटल वाई कैपिटल आर स्मॉल आर, आप क्रॉस करके देखिए कैपिटल वाई स्मॉल वाई कैपिटल आर कैपिटल आर कैपिटल वाई स्मॉल वाई कैपिटल आर स्मॉल आर, ठीक है। इस तरह आगे सेकंड सेकंड इससे मल्टीप्लाई होगा इससे, फिर इससे, फिर इससे क्रॉस होगा, देखिए कैपिटल वाई कैपिटल वाई कैपिटल आर स्मॉल आर कैपिटल वाई कैपिटल वाई स्मॉल आर स्मॉल आर कैपिटल वाई स्मॉल वाई कैपिटल आर स्मॉल आर कैपिटल वाई स्मॉल वाई स्मॉल आर स्मॉल आर, ठीक है। ये हो गया अब तीसरा, ये इन चारों से मल्टीप्लाई होगा, फिर इसी तरह ये जो फोर्थ वन है वो सभी से इन सब से मल्टीप्लाई होगा, कैपिटल वाई स्मॉल वाई कैपिटल आर कैपिटल आर कैपिटल वाई स्मॉल वाई कैपिटल आर स्मॉल आर स्मॉल वाई कैपिटल आर कैपिटल आर एंड कैपिटल आर स्मॉल आर। ये देखिए थोड़ा सा अलग मिल रहा है, कैपिटल वाई स्मॉल वाई कैपिटल आर स्मॉल आर कैपिटल वाई कैपिटल वाई स्मॉल आर स्मॉल आर स्मॉल वाई कैपिटल आर स्मॉल आर स्मॉल वाई स्मॉल आर। तो ये हो गया हमारा, अब क्यों ना हम इसका रेशियो निकालें, देखें कि क्या है हमारा रेशियो आता है। ये एफ वन जनरेशन तो आपको मिल गया, ये क्या था एफ टू जनरेशन। तो एफ टू जनरेशन में क्या क्या चीज हमें मिलना है वो हम देखेंगे, गौर करेंगे। अब देखो
येलो येलो राउंड कितने हैं देखेंगे, ये येलो राउंड है, ये हो गया, इवन दिस इज येलो राउंड, दो हो गया, येलो राउंड तीन हो गया, ये भी येलो राउंड है, चार हो गया, व्हाट अबाउट दिस येलो राउंड, ये हो गया पांच, ठीक है। इसी तरह अब ये देखो, ये थोड़ा डिफरेंट है कि येलो है और ये क्या है रिंकल, तो एक नया कॉम्बिनेशन मिला, येलो रिंकल कितना मिला वन, ये येलो रिंकल है, ठीक है, ये थोड़ा अलग है, येलो रिंकल है, देखो आप देख सकते हो उसको, येलो रिंकल, ये येलो राउंड है, ठीक है, ये क्या है येलो रिंकल, तो ये येलो रिंकल है, आप देख सकते हो ये येलो रिंकल है, व्हाट अबाउट दिस येलो राउंड, ये येलो राउंड है, ये क्या है, ये भी येलो राउंड है, ये है ग्रीन राउंड, देखो एक नया कॉम्बिनेशन, ये जो ये भी है, ये क्या है ग्रीन राउंड, ठीक है, तो ये है ग्रीन राउंड, कितना है वन, ये भी है ग्रीन राउंड, ये भी ग्रीन राउंड हो गया, येलो राउंड, एक और मिला मुझे येलो रिंकल्ड, येलो रिंकल्ड, ये ग्रीन राउंड, ग्रीन राउंड, ठीक है, और एक और मिला ग्रीन रिंकल्ड, कितना मिला वन। अब आप गौर करना, इसका रेशियो निकालेंगे तो कितना आएगा, ये नाइन है, ये थ्री है, ये थ्री है, ये वन है, तो इसका मतलब जो फिनोटिपिकल होगा, ये जो रेशियो मैं करूंगा यहां लिख देता हूं, दिखेगा, चलो ठीक है, यहां लिखता हूं फिनोटाइपिक रेशियो, फिनोटाइपिक रेशियो, जो फिनोटाइपिक रेशियो होगा इसका क्या होगा, इसका मतलब फिनोटाइपिक रेशियो जो होता है वो एक्सटर्नल अपीयरेंस, मैंने बताया था जो एक्सटर्नली दिखता है वो फिनोटाइपिक रेशियो है, अगर मैं इसका जीनोटाइप भी निकालूंगा तो आपको अलग मिलेगा और वो काफी बड़ा होगा, और वो अगर है तो, अगर सिलेबस में है तो मैं बता दूंगा, अदरवाइज कोई बात नहीं है। तो यहाँ पे फिनोटाइपिक रेशियो जो है वो क्या है, 9:3:3:1, अब 9:3:3:1 पहला कौन सा, 9 कौन आया है बेटा, सबसे ज्यादा जो आया है वो क्या है, कॉम्बिनेशन आया है पेरेंट का कॉम्बिनेशन, जैसे कि येलो राउंड, ये येलो राउंड था, आप देख सकते हो येलो राउंड जो है वो क्या, ये 3 मार्क का क्वेश्चन है, लास्ट टाइम एग्जाम में पूछा गया है, डिस्क्राइब एक्सप्लेन एक्सप्लेन द लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, सबसे ज्यादा यही लॉ पूछा गया है, एंड विद हेल्प ऑफ सुटेबल एग्जाम्पल, सुटेबल एग्जाम्पल आपको कौन सा लेना है, डायहेड्रेट रेशियो, अब ये डायहेड्रेट रेशियो का मेरा रेशियो कितना है, 9:3:3:1, अभी तक हमने जो मोनोहाइड्रेट रेशियो लिया था कितना रेशियो मिला था, 3:1, ठीक है बेटा, ये याद रखना, और फिनोटिपिकली ये मिला था, जीनोटिपिकली क्या मिला था, 1:2:1, वन प्योर टॉल टू हाइब्रिड टॉल एंड वन प्योर टॉल, इसी तरह अब यहाँ पे देखना कि ये फिनोटाइपिक रेशियो है 9:3:3:1, इसका मतलब 9:3:3:1, अच्छा एक और बात सुनो, ये 9 जो है वो क्या है, पेरेंट कॉम्बिनेशन है, ये दिख रहा है, ये क्या है 9, ये 9 मिला ना, ये पेरेंट कॉम्बिनेशन है, ये पेरेंट कॉम्बिनेशन क्या था, येलो राउंड, हमने देखा था येलो, ये येलो राउंड पैरेंट कॉम्बिनेशन है, और ग्रीन रिंकल्ड ये भी पैरेंट कॉम्बिनेशन है, ये भी पैरेंट कॉम्बिनेशन है, इसका मतलब इसमें कोई चेंजेस नहीं, येलो राउंड भी वैसे ही मिला जैसे पैरेंट्स है, लेकिन बहुत ज्यादा मिला, 9 रेशियो मिला है, और जो रेसेसिव ट्रेट था जिसको हम लोग बोलते हैं ग्रीन रिंकल्ड, वो भी एक पैरेंट कॉम्बिनेशन है, लेकिन बहुत कम मिला, 1 रेशियो मिला। अब इसमें न्यू कॉम्बिनेशन कौन कौन से मिले हैं, ये है न्यू कॉम्बिनेशन, और ये भी क्या है न्यू कॉम्बिनेशन, तो ये दोनों आप देख सकते हो, येलो रिंकल पैरेंट कॉम्बिनेशन नहीं है, और ग्रीन राउंड ये भी पैरेंट कॉम्बिनेशन नहीं है, लेकिन किसना है, कितने मिले, 3:3:1, मतलब इनका रेशियो निकालेंगे 1:1, 50-50% मिले हैं ये, तो इससे पता चलता है कि लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट में आप क्या बोल सकते हो, जैसे मैंने बोला हियर द एलील्स आर फ्री टू फॉर्म न्यू कॉम्बिनेशन, देखो ना एलील थे हमारे पास, कौन कौन से एलील थे, येलो राउंड
और ग्रीन रिंग कट, ये ऐसे एलील थे। और ये एलील जो थे इनका न्यू कॉम्बिनेशन क्या बना, येलो रिंग कट एंड ग्रीन राउंड। सो हियर द एलील्स आर फ्री टू फॉर्म न्यू कॉम्बिनेशन। हियर द, ये देखो ये न्यू है, ये न्यू है ना बेटा, ये जो है ये दोनों पैरेंट कॉम्बिनेशन थे। हियर द एलील्स, एलील्स आर फ्री टू फॉर्म न्यू कॉम्बिनेशन। इसका मतलब वो इंडिपेंडेंटली असॉर्टमेंट हुए, डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं, तभी तो न्यू कॉम्बिनेशन बने हैं। अभी एग्जाम्पल मैं तुमको बताता हूं, द कलर ऑफ द सीड एंड द शेप ऑफ द सीड। हमने दो ही चीज ली, कलर ऑफ द सीड एंड शेप ऑफ द सीड। कलर क्या था, येलो या फिर ग्रीन। शेप क्या था, राउंड या था रिंकल। अच्छा, येलो के साथ कभी भी कौन सा कॉम्बिनेशन दिया हमने, राउंड, येलो राउंड एंड ग्रीन रिंकल। इवन दो दे आर टूगेदर दे डू नॉट मिक्स अप, दे डू नॉट यू कैन से अमालगेट, दे डू नॉट ब्लेंडेड। वेन एवर दे गेट ए चांस दे गेट सेग्रीगेट फ्रॉम ईच अदर, दैट मीन्स द कलर ऑफ द सीड इज नो वे टाइड विद द शेप ऑफ द सीड। द कलर ऑफ द सीड कौन सा, चाहे वो येलो हो या चाहे वो ग्रीन हो, इज नो वे टाइड, टाई नहीं हुआ है उससे। अगर वो टाई होता तो हमेशा हमको पैरेंट कॉम्बिनेशन ही मिलता, येलो राउंड या फिर ग्रीन रिंकल। लेकिन यहां पे दो न्यू कॉम्बिनेशन क्या मिले, येलो रिंकल मिला और ग्रीन ग्रीन राउंड मिला। इसका मतलब ये दो नए कॉम्बिनेशन जो है ये इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट बताते हैं। दूसरा डेफिनेशन सुनो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट को समझाने के लिए, अपीयरेंस ऑफ द न्यू कॉम्बिनेशन प्रूव्स द लॉ। न्यू कॉम्बिनेशन कौन सा मिला, ये दो मिले, येलो रिंकल एंड ग्रीन राउंड आर द टू न्यू कॉम्बिनेशन। And these two new combinations are sufficient to prove the law. So appearance of the item right here, appearance of new combination proves the law. The appearance of the new combination proves the law. अच्छा, dihybrid, कभी पूछते हैं कि dihybrid किसका product है? डायहाइब्रिड इज ए प्रोडक्ट ऑफ मोनोहाइब्रिड रेशियो। जैसे कि यहां पे लिख देता हूं, डायहाइब्रिड इज ए प्रोडक्ट ऑफ मोनोहाइब्रिड रेशियो। बेटा बताओ मोनोहाइब्रिड रेशियो क्या थे, 3:1 मल्टीप्लाई बाय 3:1। ये भी मोनोहाइब्रिड है, ये भी मोनोहाइब्रिड, दोनों मिलकर क्या बनाएंगे, डायहाइब्रिड। दोनों का क्या आएगा, 9:3:1। हो गया बेटा, समझ में आया कि डायहाइब्रिड एक्चुअली क्या है, डायहाइब्रिड इज ए प्रोडक्ट ऑफ ए मोनोहाइब्रिड क्रॉस। तो प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई, 3:1 ये मोनोहाइब्रिड का था। तो एक मोनोहाइब्रिड क्रॉस किया दोनों दूसरे मोनोहाइब्रिड से, तो रेशियो क्या आ गया, 3:1 × 3:1, तो इट कम्स टू 9:3:1। अच्छा, अब एक और चीज मैं तुमको बता देता हूं, अगर इसका जीनोटाइप निकालेंगे तो कैसा होगा। तो इसका जीनोटाइप मैं यहां लिखा लिखता हूं, जीनोटाइप। तो अगर मैं इसका जीनोटाइप निकालता हूं तो कैसे नजर आएगा, जीनोटाइप आपको मालूम है जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट, और इसमें जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट जो होता है वो अलग होता है। जैसे 3:1 तो फिनोटाइप था, जीनोटाइप क्या था, 1:2:1, 1 प्योर, 2 हाइब्रिड एंड 1 अगेन प्योर, लेकिन वो ड्रॉप था, ये ये प्योर डोमिनेंट था। अब जरा मेरे को बताओ, देखो ये अभी मैं लिखूंगा कैपिटल वाई, कैपिटल वाई, कैपिटल आर, कैपिटल आर, ये मेरे को मिला 1, फिर मेरे को कैपिटल वाई पहला ये देखो क्या है, दूसरा देखो कैपिटल वाई, कैपिटल वाई, कैपिटल आर, स्मॉल आर, ये ऐसे कितने हैं, इस तरह से कॉम्बिनेशन, ये इससे मैच नहीं, इससे नहीं, इससे नहीं, इससे नहीं, इससे भी नहीं, हाँ ये और ये देखो कॉम्बिनेशन सेम हो रहा है ना, तो ये कितने हो गए, 2। इस तरह से जब हम कॉम्बिनेशन निकालेंगे, तीसरा देखो कैपिटल वाई, स्मॉल वाई, कैपिटल आर, कैपिटल आर, ये टाइप का कॉम्बिनेशन कहाँ है, ये वाला कैपिटल वाई, स्मॉल वाई, कैपिटल आर, कैपिटल आर, देखो ये कॉम्बिनेशन है 1, 2, और कहाँ आ रहा है, इस तरह से आपका आएगा, और कभी 4 भी आएंगे, कभी 2 भी आएंगे, इस तरह से जब आप निकालोगे, ठीक है,
बोर्ड में ये आपके सिलेबस में आप नहीं दिया है, लेकिन क्योंकि हम डायहाइब्रिड पढ़ रहे हैं तो हर एक चीज इसके बारे में पढ़ लेंगे विद इन फ्यू, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, 2 से 4 मिनट लगेगा। तो समझ लो कि अगर कभी इन्होंने जीनोटाइप के बारे में पूछा कि डायहाइब्रिड का जीनोटाइप क्या है, तो आपको मैं एक ट्रिक बता देता हूँ, याद रखना है कि 12, 24, 12, 12, 1 ठीक है, 12, 24, 12, 12, 1 या फिर 12, 24, 12, 12, 1 इस तरह से रेशियो आएगा। तो आपको सिर्फ याद रखना है, उन लोग एमसीक्यू में सिर्फ कभी भी ऐसा पूछते हैं कि कितने टाइप के जीनोटाइप होते हैं, तो वो मिला के हम देखेंगे कि 9 टाइप के होते हैं। जरा देखो यहाँ पे एक ऐसा आएगा, ये तो अगर मैं इसको लिखूंगा तो ऐसा लिखूंगा 1:2:2:4:1 इस तरह से आएगा, 1:2:1:2:1 अब ये याद कैसे रहेगा, आपको याद नहीं रहेगा, तो इसको लिखने का 12, 24, 12, 12, 1 तो 12, 24, 12, 12, 1 तो इसका मतलब कितना टाइप हो गया, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तो ये 9 टाइप के हैं, 9 टाइप जीनोटाइप। आपका जीनोटाइप कितने होगा, 9 टाइप का होगा। अगर मैं आपको पूछूं कि फिनोटाइप कितने हैं, तो 4 टाइप का है। ये सब आपको याद रखना, इट विल बी वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड ऑल दिस थिंग टू क्लियर द कॉम्पिटेटिव एग्जाम। तो यहाँ पे हमको मालूम होना चाहिए आपके बुक में डायहाइब्रिड का भी उन लोग ने दिया नहीं है, लेकिन उन लोग ने बोला है कि डायहाइब्रिड से आप सॉल्व कर सकते हो। तो हमने ये यहाँ पे जो न्यूज पेपर आया है उसमें सिर्फ उन लोग ने मेंशन किया है कि अगर तुमको लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट एक्सप्लेन करना है तो डायहाइब्रिड से कर सकते हो, लेकिन कैसे कर सकते हैं ये हमने पढ़ लिया। तो अब मैं शॉर्ट में वापस बताता हूँ, व्हाट इज लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, द हियर द एलील्स आर फ्री टू फॉर्म अ न्यू कॉम्बिनेशन। कैसे न्यू कॉम्बिनेशन, आपने देखा पैरेंट कॉम्बिनेशन येलो राउंड था और ग्रीन रिंकल था, बाकी दो न्यू कॉम्बिनेशन कैसे बने, ग्रीन रिंकल एंड ग्रीन राउंड। इसका मतलब क्या हो गया कि हियर द शेप ऑफ द सीड एंड द कलर ऑफ द सीड आर टुगेदर बट दे आर नॉट टाई विद ईच अदर whenever they get a chance, that means they are free to form new combination. What are the new combination? Green, yellow wrinkled and green round is the two new combination. Here the appearance of the new combination proves the law. Which law? Law of independent assortment. So understood or not? This is very very important and this is regarding the law of independent assortment. What phenotype you have got from this ratio? 9:3:3:1 This is the we have worked out. फिर उसके बाद अगर जीनोटाइप पूछते हैं तो जीनोटाइप आपको इस तरह से लिखना है। मैंने बताया किस तरह से 12, 24, 12, 12, 1 कैसे आए, बाय यू हैव टू क्लासिफाई दिस। अभी ये क्योंकि इतना डिटेल में है नहीं, सिर्फ तुमको समझाने के लिए मैं बताया, आप ऐसा करो यू विल गेट द सेम रेशियो। अभी मैंने बताया जैसे ये एक ही होगा, इवन ये भी एक होगा, जो लास्ट में एक आएगा वो इसके लिए आएगा, स्मॉल वाई स्मॉल आर, क्योंकि वो भी एक ही है, इसीलिए लास्ट में एक यहाँ पे आओ। फिर ये जो दो रिपीट हो रहे हैं, 4 रिपीट हो रहे हैं, तो इनको रेशियो 12:24, 12:12, 1 और पूछते हैं कि अगर ये जीनोटाइप के टाइप कितनी है, सिंपल सा बताएंगे जीनोटाइप के टाइप, ये नहीं पूछा 12, 24, 12 नहीं पूछेंगे, क्या पूछेंगे कितने टाइप के हैं। तो जब तुमने 12, 24, 12, 12, 1 पढ़ा होगा तो आप गिन सकते हो कि ऑल टुगेदर इट कम्स टू 9। यू अंडरस्टूड नॉट, तो दिस इज अबाउट द जीनोटाइप विच वी हैव स्टडीड। अब हम लोग का जो नेक्स्ट टॉपिक है, अब हम लोग देखेंगे क्या है नेक्स्ट टॉपिक, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट तो हमारा हो गया, एलील्स आर फ्री टू फॉर्म अ न्यू कॉम्बिनेशन हो गया हमारा, अपीयरेंस ऑफ न्यू कॉम्बिनेशन एफ टू जनरेशन प्रूव्स द लॉ, ये भी हमारा कंप्लीट हो गया। अच्छा एक और बात बेटा, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि इसको यूनिवर्सली एप्लीकेबल माना गया है कि नहीं माना गया, तो ये मैं समझाने जा रहा हूं कि लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट इज नॉट यूनिवर्सली एप्लीकेबल है। अब आप लोग हैरान हो रहे होंगे कि 3 लॉ में से एक ही लॉ को यूनिवर्सली एप्लीकेबल कहा गया है, कौन सा लॉ है आपको मालूम है, लॉ ऑफ डोमिनेंस को यूनिवर्सली एप्लीकेबल क्यों नहीं कहा गया, क्योंकि इसमें डेविएशन देखने को मिला, इसका मतलब एक्सेप्शन देखने को मिला।
सेकेंड लॉ, लॉ ऑफ प्योरिटी ऑफ द गैमेट्स और द सेग्रीगेशन ऑफ द गैमेट्स, प्योरिटी ऑफ द गैमेट्स या सेग्रीगेशन, इस लॉ को यूनिवर्सली एप्लीकेबल है बिकॉज वो अभी तक इस तरह ही अकर होता है, उसमें कोई डेविएशन देखने को नहीं मिला है डेविएशन। तीसरा लॉ, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट जो था वो भी एक बहुत अच्छा लॉ था, लेकिन मॉडिफिकेशन इसमें देखने को मिला कि मेंडल्स ने ये बताया सही बताया, लेकिन बाद में कुछ और साइंटिस्ट आए जिन्होंने एग्जाम्पल ह्यूगो डी वेरिस थे शायद वही थे ह्यूगो डी वेरिस जिन्होंने लिंकेज लिंकेज के बारे में बताया। व्हाट इज लिंकेज? अब लिंकेज क्या होता है? ऐसा बोला गया है कि कभी जब जीन्स जो होती हैं वो क्रोमोसोम्स में उनकी एक जगह होती है, हमने पढ़ा था कि क्रोमोसोम्स के ऊपर जीन्स होती हैं, दे आर नॉट स्कैटर्ड हियर एंड देयर, दे हैव देयर फिक्स्ड लोकाई, लोकाई मतलब पोजीशन, और उस पोजीशन में क्या होता है जो जीन्स आसपास होती हैं दे आर टाइटली लिंक्ड, वो आपस में एक दूसरे से बहुत स्ट्रांगली लिंक्ड होती हैं, और जो जीन्स दूर होती हैं जैसे ए जीन्स इज टाइटली लिंक्ड विद बी जीन्स, ए बी सी डी ई एफ ऐसे जीन्स होती हैं, तो ए जीन्स और बी जीन्स के बीच में टाइटली लिंक्ड होता बहुत ज्यादा क्या होते हैं वो स्ट्रांगली लिंक्ड होते हैं, और जिसका डिस्टेंस दूर हो जाता है ए और ई के बीच में डिस्टेंस बढ़ गया तो वो वीकली लिंक्ड होती हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि उन जो वाइडली अपन बोल सकते हैं वाइडली जो स्प्लेस है मतलब ए और ई में डिस्टेंस अलग हुआ तो इनके अंदर लिंकेज जो होता है वो इतना ज्यादा स्ट्रांग नहीं होता है, तो यहाँ क्रॉसिंग ओवर होके वो अलग कर जाते हैं। अब बताने का मकसद क्या है कि जब लिंकेज के बारे में पता चला तो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट जो हम लोग बोलते हैं वो एप्लीकेबल नहीं रहा, क्योंकि लिंकेज जीन्स व्हेन वी नो अबाउट द लिंकेज एंड क्रॉसिंग ओवर रिकॉम्बिनेशन कम्स टू लाइट we come to know that law of independent assortment is not applicable to all types of plants and animals. इसका मतलब linkage क्या होता है कि certain genes जो होती हैं वो आपस में separate नहीं हो पाती, वो fix हो जाती हैं, मतलब A genes के जब कभी भी A genes ये chromosome A जब pass होगा तो वो A genes के साथ ही pass होगा, B genes के साथ ही pass होगा, इसका मतलब A और B genes separate नहीं हो पाती, वो linked हैं आपस में, tightly linked हैं। अब हम लिंकेज भी पढ़ेंगे कि कौन सा कंप्लीट लिंकेज है और कौन सा इनकम्प्लीट लिंकेज है। यू अंडरस्टूड ऑर नॉट? तो इससे पता चला कि लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट क्यों यूनिवर्सली एप्लीकेबल नहीं है, बिकॉज इन द लेटर साइंटिस्ट लोग ने लिंकेज के बारे में फाइंड आउट किया और रिकॉम्बिनेशन या कॉम्बिनेशन के बारे में फाइंड आउट किया। व्हेन दीज टू थिंग्स कम्स इनटू लाइट द अबाउट द लिंकेज एंड द रिकॉम्बिनेशन The law of independent assortment is not universally applicable. ठीक है बेटा, ये हो गया। तो not linear because of linkage and recombination के बारे में। अब इसके बाद और क्या दिया है उन लोग ने? अभी एक example भी दिया है link genes जैसे hemophilia। तो हमेशा ये जो है chromosomes के साथ ही पास होती है link genes है जो segregate नहीं होती है। Segregate मतलब separate नहीं होती है। Distribute मतलब separate हो जाना, separate नहीं होती है। ठीक है? अच्छा। और डायहाइब्रिड का मैंने रेशियो तो बता दिया कि डायहाइब्रिड जो है वो 9:3:3:1 है, लेकिन वो किसका प्रोडक्ट है? मोनोहाइब्रिड का है। मोनोहाइब्रिड को अगर हम क्रॉस करते हैं 3:1:3:1 तो ये क्या हो जाएगा? हमारा डायहाइब्रिड हो जाएगा। और जीनोटाइप भी आपको पता है, जीनोटाइप आपको मालूम है कितने टाइप के होंगे? 9 टाइप के होंगे। तो हियर वी कंप्लीटेड अबाउट द यू कैन से डायहाइब्रिड। नाउ वी विल गो टू द नेक्स्ट टॉपिक इज बैक क्रॉस या फिर टेस्ट। तो अब हम लोग थोड़ा समझेंगे, थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ बैक क्रॉस और क्या है और टेस्ट क्रॉस क्या है। देखो, बैक क्रॉस और टेस्ट क्रॉस एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर हम लोग मेंडल्स ने किया, ये बैक क्रॉस और टेस्ट क्रॉस मेंडल्स ने किया, जिसमें मेंडल्स ने क्या किया, जो प्योर वराइटी थी, प्योर पेरेंट्स थे जिसको हम लोग बोलते हैं प्योर टॉल और प्योर ड्रॉफ, और उनसे जो F1 मिला उसको क्रॉस बैक किया विथ वन ऑफ द पेरेंट्स, कोई भी एक पेरेंट से उसने क्रॉस किया, इसी को हम बोलते हैं बैक क्रॉस एंड टेस्ट क्रॉस। सो वी विल स्टार्ट विद अनदर टॉपिक।